सो हेलो यूट्यूब। तो आज हम जा रहे हैं, कहीं तो जा रहे हैं। एक वाटरफॉल है यार, नाम अजीब सा है। सो इट इज़ नियर अबाउट 150 किलोमीटर्स एंड मोस्ट प्रोबेबली आज मौसम बहुत सेक्सी है, एकदम मज़ा आ रहा है। तो एक ये गाड़ी है, एक अपनी है बीस्ट एंड एक आगे कावासाकी 300। so total 3 vehicles we have and 6 people. right. so अभी बैंगलोर का ट्रैफिक, जनरल बैंगलोर ट्रैफिक। full set our riding gears and all. सामने एक एयरक्राफ्ट लैंड कर रहा है, ज़ेन एयर मोस्ट प्रोबेबली। A few moments later. फुसड़ी के एक साइड होके चल। अब पूरा रास्ता घेर के चल रहा है भोसड़ी का। हाँ, तू बहनचोद क्या है? कोई साला लेफ्ट में पड़ा हुआ, कोई राइट में पड़ा हुआ है। हाँ तो एक साइड चलो ना। ठीक है, हाँ तू रेसिंग लगा ले। अभी राइट जाना है ना? राइट राइट है ना? सिग्नल You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I
भैया, पेट पूजा कहाँ करना है? पेट पूजा, हाँ, पेट पूजा कहाँ करना है? पेट पूजा। ये मादर चोद है साला, ये इसकी ना गांड मारनी पड़ेगी। मन कर रहा है इसका गांड मारने का मेरे को। वो जानबूझ के कर रहा है वो, मादर चोद। यहाँ 6 लोग हैं, भैंस 2 ही बैठे हैं। अगली बार ना उसके पास से ऐसे निकालना, ऐसे। अरे रेस्टोरेंट, फैमिली रेस्टोरेंट। अरे नहीं चाहिए यार, चलो आ जाओ आ जाओ। ये ढाबे वाले जो सीटी बजा देते ना बीच बीच में, ऐसे लगता है जैसे पुलिस वाले बुला लिए बीच में। ओ खाना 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 खाना। सर बोल रहे हैं कि आगे खाएंगे। अरे मैं भी बोल रहा हूँ आगे खा लो। आपको पता है आगे मिलेगा? आगे मिलेगा भाई, यहीं पे खाएंगे। अच्छा वाला कहाँ मिलेगा बताते, देखते थे। अच्छा वाला कुछ खाना है, खाना है। चलो अब रुक गए यार, अन्ना का ध्यान रख लेते हैं। वो बोलो बहुत बड़ा पेट है। डोसा, इडली डोसा। अबे यहीं पर मेन्यू देखोगे सारे। 2 घंटे और बच्चे आगे करना है क्या? वो गाड़ी वाला ना ज्यादा टशन जा रहा था, पता है। एक बार तो मेरे को लगा वो डिवाइडर में लग के ना उछल जाएगा। मैं जो वो बस के पीछे एकदम वैसे तो कर रहा था ना, जिगजैग। 2 अंकल बैठे हैं उसमें, वह जो टशन खा रहे। वो चला रहे थे यार, मैं पागल हो गया था। मैं तो मेरा यार सर दे दो मेरे को गाड़ी। पागल कर दिया था यार ये यार। ये पता नहीं अबे तुम लोग बीच बीच में कहाँ रुक जा रहे थे भाई? बीच बीच में कहाँ रुक जा रहे थे? मैं अकेले दिख रहा हूँ तेरे को। फिर से बोलिएगा अपने शुभ शुभ वर्ड। लंड ले ले भोसड़ी को तो। यही वाला डाल दियो। It's so strong enough.